Equal charges is this. When they are separated by 5 angstrom, how many electrons are missing? पहले हम क्या calculate करेंगे उन दोनों sphere पे charge, क्योंकि equal charge है तो हम Q1 equal to Q2 equal to क्या ले लेंगे Q. Coulomb's law apply किया हमने, force given है 1/4 pi epsilon naught की value given है, Q square Q हमें निकालना है, R given है 5 angstrom. 1 angstrom कितना होता है 10 raised to the power minus 10. तो आपने यहां से चार्ज निकाल लिया 3.2 into 10 raised to the power minus 19 कूलम. अब अप्लाई करो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, Q equal to N into E. Q आपको पता है, E आपको पता है, यू कैन कैलकुलेट N. N कितना आ गया 2. सो दिस इज द आंसर. आई थिंक इट इज क्लियर टू यू. नाउ क्वेश्चन नंबर 20. A free pith ball P of 10 gram carries a positive charge of 5 into 10 raised to the power minus 8 coulomb. What must be the nature and magnitude of the charge that should be given to another pith ball Q fixed 7 cm? It is fixed 7 cm below it. It is fixed 7 cm below the former ball so that the upper ball is stationary. Ab dekho, pith ball is a metallic ball which is carrying some charge, right? नाउ बॉल पी पी नीचे क्यों आएगी? इट्स वेट की वजह से. ठीक है, अब अगर आपको इस बॉल को स्टेशनरी करना है और उसके नीचे दूसरी पिथ बॉल देनी है तो उस पर कौन सा चार्ज दें? सेम एज दिस प्लस क्यू. अगर इस पे प्लस क्यू वन है तो इस पे कितना दें? प्लस क्यू टू, ताकि ये प्लस क्यू टू वाली क्यू बॉल जो है इसे क्या करेगी? रिपेल. रिपेल कहाँ करेगी? ऊपर. इट मीन्स जो बॉल P का वेट है वो किससे बैलेंस्ड हो जाएगा? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ रिपल्शन से. और ये रिपल्शन कौन सी बॉल लगा रही है? नीचे वाली बॉल, Q बॉल, किसके ऊपर? P बॉल के ऊपर. तो इक्विलिब्रियम के लिए F किसके इक्वल हो जाएगा? mg. F कितना होगा? Q1 into Q2 divided by 4 pi epsilon naught r square. मास इसका 10 ग्राम है, चेंज इट इंटू के जी, जी 10 है. So Q2 comes out to be 1.067 into 10 raised to the power minus 6 coulomb. Right? Now come to the third question. Two identical charges Q each are kept at a distance r from each other. A third charge Q is placed on the line joining the above two charges such that all the charges, three charges are in equilibrium. What is the magnitude of sign and position of charge Q? Now to solve this question, I have shown this figure. Here the two charges are capital Q and capital Q are present. Capital Q and capital Q are present. C and this is charge Q and this is charge Q. And we don't know where we have to place. Let us suppose here the third charge Q is placed. Now to solve this question, it is given to you that all the three charges must be in equilibrium. I think first we have to see here for the charge, this distance is r. Let us suppose this is x and this is r minus x. Now I will take for the charge q to be in equilibrium, small q to be in equilibrium, I will find the force on this small q due to this capital Q present at A and force due to capital Q present at B. And this is suppose at C. Now, what is the force on this small q charge due to this capital Q? ये capital Q इसको क्या करेगा? Repel. क्या करेगा? Repel. और मान लेते हैं force कितना है? F1. ये capital Q जो B पे present है, ये भी इसे क्या करेगा? Repel. और कितना force आ जाएगा? F2. अब इस चार्ज Q को equilibrium में होने के लिए F1 किसके equal होना चाहिए? F2 के. डायरेक्शन तो अपोजिट है ही, मैग्नीट्यूड भी क्या होना चाहिए? सेम. तो अब मैं मैग्नीट्यूड लिखूंगी इसकी, के क्यू इंटू कैपिटल क्यू डिवाइड बाय एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू के क्यू इंटू कैपिटल क्यू आर माइनस एक्स होल स्क्वायर. ये कट गई ऊपर वाली टर्म, आर माइनस एक्स होल स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 1. आर माइनस एक्स अपॉन एक्स इज इक्वल टू 1. सो आर माइनस एक्स इज इक्वल टू एक्स, तो आर इक्वल टू 2x और x कितना आ गया? r बाय 2. पहला पॉइंट हमारा ये होगा और हमने इसकी पोजीशन लोकेट कर ली कि हमें इसे कहाँ रखना है. ठीक है, अब हमें फाइंड आउट करना है व्हाट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस चार्ज q और इसका साइन. अब हम लेंगे इस सेकेंड पार्ट को निकालने के लिए, वी विल फाइंड फोर्स ऑन कैपिटल q, नेट फोर्स ऑन कैपिटल q ड्यू टू दीज टू चार्जेस. अब इस कैपिटल q के ऊपर स्मॉल क्यू भी फोर्स अप्लाई कर रहा है और कैपिटल क्यू भी फोर्स अप्लाई कर रहा है, राइट?
अब इसको मैंने दिया नाम नेम, ये फर्स्ट चार्ज है, ये सेकंड चार्ज है, और ये कौन सा है, थर्ड चार्ज। सेकंड चार्ज इस पे क्या लगाएगा, फोर्स ऑफ रिपल्शन, ये एफ टू। थर्ड चार्ज इस पे फोर्स ऑफ रिपल्शन लगाएगा एफ थ्री। तो एफ टू प्लस एफ थ्री क्या होना चाहिए, जीरो। दोनों अब सेम डायरेक्शन में है तो उनका सिंपली यू कैन ऐड देम। सो के क्यू इंटू कैपिटल क्यू डिवाइड बाय एक्स स्क्वायर प्लस के इंटू क्यू स्क्वायर डिवाइड बाय आर स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो, राइट। अब हम इसको यहां सॉल्व कर रही हूं मैं, के क्यू इंटू कैपिटल क्यू डिवाइड बाय एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस के क्यू स्क्वायर डिवाइड बाय आर स्क्वायर। ये के गेट कैंसिल आउट, कैपिटल क्यू गेट कैंसिल आउट, और अभी हमने एक्स की वैल्यू क्या फाइंड आउट की, आर बाय टू, आर स्क्वायर बाय फोर इज इक्वल टू क्यू डिवाइड बाय आर स्क्वायर। ये कट गया एक, तो ये माइनस साइन, फोर क्यू इज इक्वल टू माइनस क्यू, तो क्यू कितना आ गया, माइनस क्यू बाय फोर। तो हमने चार्ज का मैग्नीट्यूड भी निकाल दिया क्यू बाय फोर, साइन भी निकाल दिया और पोजीशन भी। मैंने नोट्स में आपको पहले आपको इसका ये पार्ट करना है, फर्स्ट टू दिस पार्ट, राइट। फोर्स ऑन स्मॉल क्यू इज जीरो, तभी एक्स निकलेगा, फिर हम फाइंड आउट करेंगे कैपिटल क्यू की वैल्यू। आई थिंक नाउ इट इज क्लियर टू यू। फर्दर न्यूमेरिकल्स मैं आपको आगे दूंगी जो हम आगे डिस्कस करेंगे, बट आज के लिए न्यूमेरिकल्स इतने ही। अब हम एक बार पेज 21 को और थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। देखो, अगर हम माइक्रोस्कोपिक लेवल पे चार्जेस को कंसिडर करते हैं तो चार्ज क्या होता है, डिस्क्रीट, ठीक, मीन्स चार्ज इज काउंटेबल, जैसे q इक्वल टू n इंटू e। बट अगर हम मैक्रोस्कोपिक लेवल पे चार्ज को कंसिडर करते हैं तो ये क्या होता है, कंटिन्यूस। मैक्रोस्कोपिक मीन्स कि किसी भी बॉडी पे मिलियन बिलियन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो वी आर नॉट एबल टू काउंट दैट चार्जेस। तीन तरह के कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होते हैं। लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, ये लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, अगर चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है एक वायर के ऊपर, एक स्ट्रेट वायर के ऊपर, एक लाइन के ऊपर, एक कर्व के ऊपर, जैसे एक ये मैंने वायर दिखाई, एक ये रिंग दिखाई, रिंग इज ऑल्सो अ लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। अगर आप इसको खोल दो तो एक वायर बन जाएगी। हर एक लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की क्या होती है, लीनियर चार्ज डेंसिटी, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा से, और इसका फॉर्मूला होता है चार्ज अपॉन लेंथ। और अगर हम ये लाइन लेते हैं उसका कोई डी क्यू डीएल लेंथ लेते हैं जिसपे चार्ज डी क्यू है, तो लैम्डा क्या हो जाएगा, डी क्यू अपॉन डीएल, और इसके यूनिट क्या होते हैं, कूलम पर मीटर, चार्ज के कूलम, लेंथ के मीटर, कूलम पर मीटर। नेक्स्ट, सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, अगर चार्ज किसी सरफेस पे टू डायमेंशनल बॉडी पे डिस्ट्रीब्यूटेड है तो कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, सरफेस चार्ज, एग्जाम्पल सर्कल, रेक्टेंगल, और इसकी क्या होती है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, दैट इज चार्ज अपॉन एरिया, और चार्ज के यूनिट कूलम, एरिया के मीटर स्क्वायर, कूलम पर मीटर स्क्वायर। ये हमने कोई सरफेस ले लिया, रेक्टेंगुलर और स्क्वायर, एनीथिंग यू कैन टेक, स्मॉल एरिया हमने कट किया डीएस, राइट, स्मॉल एरिया कंसीडर कर लिया, उस पर चार्ज कितना है, डी क्यू, तो इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा इक्वल टू डी क्यू अपॉन डीएस, और इसके यूनिट्स क्या हो जाएंगे, कूलम पर मीटर स्क्वायर। ऐसे ही सर्कल का ले सकते हैं। नेक्स्ट, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन में चार्ज कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड है, ओवर अ थ्री डायमेंशनल बॉडी लाइक स्फीयर पे, और इसकी क्या होती है, एक वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, रो से, और रो क्या होता है, चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम, इसके यूनिट होते हैं कूलम पर मीटर क्यूब। तो हमने पढ़ी लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की लीनियर चार्ज डेंसिटी, सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की सरफेस चार्ज डेंसिटी, सिग्मा, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी रो। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे फोर्सेस ड्यू टू दीज कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन एंड रिगार्डिंग इट्स न्यूमेरिकल। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।